ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਤੋਂ ਪ੍ਰਦੀਪ ਆਲਿਆਂ ਜੀ ਨੇ। ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਲਈ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਦੀਆਂ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਉਹ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਵਿਦਾਊਟ ਆਇਲਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਘੱਟ ਬਜਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾਣਾ, ਕੀ ਆਪਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਲਈ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਿਦਆਊਟ ਆਇਲਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਵਿਦ ਆਇਲਸ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ, ਪਰ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਗੈਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਿਦਆਊਟ ਆਇਲਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੱਗੀ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪੈਕੇਜਾਂ ਜ਼ਰੀਏ ਠੱਗੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਦੇ ਕੇ। ਕੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ 5-7 ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਆਇਲਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦਾ, ਜਾਂ ਬਜਟ ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ 3-4 ਲੱਖ ਦਾ ਹੁੰਦਾ? ਦੇਖੋ ਸਰ, ਇਸ ਟਾਈਪ ਕੇ ਜੋ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਉਨ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਕਾਫੀ ਕੰਟਰੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਮੇਂ ਆਪ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਸਕਤੇ ਹੈ ਜੀ, ਆਪ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਬੋਲ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਦੋ ਕੰਟਰੀ ਐਸੇ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇਂ ਆਪ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਵਿਦਆਊਟ ਆਇਲਸ। ਇਸ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਅਗਰ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਆਪਕੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ ਔਰ ਯੇ ਗੈਪ ਕੋ ਆਪ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਆਪ ਪੋਲੈਂਡ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਲਾਤਵੀਆ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਆਪਣਾ ਫਰਾਂਸ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਜਰਮਨੀ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਸਵਿਟਜ਼ਰਲੈਂਡ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਆਪ ਮੇਰੇ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਕੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ 172 ਪੇ ਕਾਫੀ ਐਸੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਜਾਂ ਯੂਟਿਊਬ ਪੇ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਯੂਟਿਊਬ ਕਾ ਚੈਨਲ ਹਮਾਰਾ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ, ਆਪ ਉਸ ਪੇ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਐਸੇ ਕਾਫੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ ਜੋ ਯੂਰੋਪ ਗਏ ਹੈ ਔਰ ਵਿਦਆਊਟ ਆਇਲਸ ਗਏ ਹੈ, ਤੋ ਕਾਫੀ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਰਲਡ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਆਇਲਸ ਫੇਅਰ ਹਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਜਿਸ ਮੇਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਔਰ ਕਾਲਜ ਕੇ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਹੋਂਗੇ, ਜਿਸ ਮੇਂ USA, ਕੈਨੇਡਾ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ, ਆਪਣਾ ਸਿੰਗਾਪੁਰ, ਸਾਈਪ੍ਰਸ, ਇਸ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਫਰਾਂਸ, ਜਰਮਨੀ, ਇਟਲੀ, ਯੇ ਸਭ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਕੇ ਡੈਲੀਗੇਟਸ, ਪਲੱਸ ਮੈਂ ਹਮਾਰਾ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਸਟਾਫ, ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਸਟਾਫ ਵਹਾਂ ਆਪਕੋ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੋ ਆਪ ਇਨ ਫੇਅਰ ਮੇਂ ਵੀ ਆ ਕੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਫਾਇਦਾ ਲਗਾ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਲੈ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਇਸ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਆਪ ਨੀਅਰੈਸਟ ਬ੍ਰਾਂਚ ਜੋ ਵੀ ਆਪਕੇ ਪੜ੍ਹਤੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਜਲੰਧਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਅੰਬਾਲਾ ਹੈ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ, ਕੁਰੂਕਸ਼ੇਤਰ ਹੈ, ਕਰਨਾਲ, ਜਹਾਂ ਵੀ ਆਪ ਨੀਅਰੈਸਟ ਹੈ, ਆਪ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਆਫਿਸ ਮੇਂ ਵਿਜਿਟ ਕਰਕੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਾਂ PR ਦੀਆਂ ਆਪਸ਼ਨਸ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਘੱਟ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਸਕੋਗੇ। ਕੀ ਵਾਕਈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਬੱਚਾ ਸਕਸੈਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦਾ, ਜਾਂ ਇਹ ਸਭ ਝੂਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ? ਦੇਖੀਏ, ਹਮ ਯਹਾਂ ਸੇ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੇ ਲਈ ਭੇਜਦੇ ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਕੇ ਲਈ ਭੇਜਦੇ ਹੈ। ਅਭੀ ਮੈਂ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੂੰਗਾ, ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਗਈ ਸੰਗਰੂਰ ਸੇ, ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਥੀ, ਸੀ ਗੋਟ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਫੋਰ ਸਾਈਪ੍ਰਸ, ਨਾਓ ਸੀਜ਼ ਇਨ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਜੀ, ਸੀ ਕੋਲਡ ਮੀ ਔਰ ਉਸਨੇ ਮੁਝੇ ਥੈਂਕਸ ਬੋਲਾ ਕਿ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਆਪਨੇ ਮੁਝੇ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਭੇਜਾ। ਮਤਲਬ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਸ਼ੌਕਡ, ਔਰ ਮੇਰਾ ਕੈਰੀਅਰ ਮੈਂ ਇਸ ਟਾਈਪ ਕੇ ਬਹੁਤ ਕਮ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ ਜੋ ਮਤਲਬ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਆ ਕੇ ਜਿਸਨੇ ਫੋਨ ਕੀਆ, ਔਰ ਬਲਕਿ ਨੈਗੇਟਿਵ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਬੇਟਾ ਆਪਕੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਕਿਆ ਲਗਾ? ਬੋਲੇ ਸਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੈਂਟੈਲਿਟੀ ਕੇ ਸਾਥ ਆਈ ਹੂੰ ਕਿ ਮੁਝੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਜੋ ਉਤਰਤੇ ਹੈ, ਉਤਰਤੇ ਸੋਚਤੇ ਹੈ ਕਿ ਬਸ ਡਾਲਰਸ ਯੂਰੋ ਕਮਾਉਣੇ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਵੋ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਟਾਈਮ ਲਗੇਗਾ, ਤੋ ਜੋ ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀ ਮੈਂਟੈਲਿਟੀ ਸੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਮਾੜੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਾੜੀ ਹਮ ਬਣਾਤੇ ਹੈ, ਹਮ ਸੋਚਤੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਹਾਈ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਿ ਮੈਂ 3 ਲੱਖ ਲਗਾ ਕੇ ਗਿਆ ਜਾਂ 5 ਲੱਖ ਲਗਾ ਕੇ ਗਿਆ, ਜਾਤੇ ਹੀ ਮੈਂ ਡਾਲਰ ਯੂਰੋ ਕਮਾ, ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਗਲਤ ਦੱਸੀਆਂ ਵੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਛ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਐਸੇ ਕਾਲਜ ਮੈਂ ਡਾਲ ਦਿਆ, ਫੇਕ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਦੇ ਦੀਏ ਲਗਾ ਕੇ ਆਪਕੋ ਭੇਜ ਦਿਆ, ਜਾਂ ਵਰਕਰਾਈਟਸ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਈਪ੍ਰਸ ਜਾ ਕੇ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਲੱਗਣਗੇ, ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਆਪ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਕੋ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਪੇ ਭੇਜ ਦਿਆ, ਤੋ ਇਹ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ੇ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਲਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਹੈ, ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਏਜੰਟਸ ਵੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਹੈ, ਤੋ ਮੇਰੀ ਐਸੀ ਆਪਸੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਇਸ ਟਾਈਪ ਕੇ ਅਵੇਅਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਾਫੀ ਚਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਤੋ ਆਪ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣਾ ਪਹਿਲੇ ਜਿਸ ਵੀ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਸੇ ਆਪਣੀ ਫਾਈਲ ਲਗਾ ਰਹੇ, ਪਹਿਲੇ ਪੂਰਾ ਜਾਂਚੋ ਪਰਖੋ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਫਾਈਲ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਬਤਾ ਰਿਹਾ ਥਾ ਵਰਲਡ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫੇਅਰ ਐਂਡ ਆਇਲਸ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ, ਮੈਂ ਬਤਾਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ 8 ਤਾਰੀਖ ਕੋ ਹਮ ਮੋਗਾ ਆ ਰਹੇ ਹੈਂ, 8 ਅਪ੍ਰੈਲ ਹੋਟਲ ਬਿਗ ਬੈਨ ਮੇਂ, 12 ਅਪ੍ਰੈਲ ਫਤਿਹਾਬਾਦ ਹੋਟਲ ਲਜੀਜ਼, 18 ਅਪ੍ਰੈਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹੋਟਲ ਸੂਰਿਆ ਰੈਜੀਡੈਂਸੀ ਰਣਜੀਤ ਅਵੈਨੂ ਮੇਂ, 19 ਅਪ੍ਰੈਲ ਜਲੰਧਰ ਹੋਟਲ ਕਿੰਗਸ ਜੀ ਟੀ ਰੋਡ ਪੇ ਪੜਤਾ ਹੈ ਬਸ ਸਟੈਂਡ ਕੇ ਪਾਸ ਮੈਂ, 21 ਅਪ੍ਰੈਲ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤਾਜ ਮੋਟਲ ਚੁੰਗੀ ਨੰਬਰ 4 ਕੇ ਪਾਸ ਹੈ, 22 ਤਾਰੀਖ 22 ਅਪ੍ਰੈਲ ਲੁਧਿਆਣਾ ਏ ਹੋਟਲ ਫਿਰੋਜ਼ ਗਾਂਧੀ ਮਾਰਕੀਟ, 25 ਅਪ੍ਰੈਲ ਅੰਬਾਲਾ ਖੰਡ ਪਲਾਜ਼ਾ, 27 ਅਪ੍ਰੈਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਅਰੋਮਾ ਹੋਟਲ ਸੈਕਟਰ 22C, 29 ਅਪ੍ਰੈਲ ਪਟਿਆਲਾ ਗੋਪਾਲ ਸਵੀਟਸ ਲੀਲਾ ਭਵਨ ਚੌਕ ਪੇ ਹੈ, 30 ਤਾਰੀਖ ਕੋ ਕਰਨਾਲ ਹੋਟਲ ਜਵੈਲਸ, 2 ਮਈ ਕੋ ਯਮੁਨਾਨਗਰ ਮੈਂ ਬੇਕਰ ਕੈਫੇ ਲੌਂਚ,
डीएवी बॉयज डीएवी कॉलेज के पास पड़ता है। थर्ड मई कुरुक्षेत्र में है हम होटल नाइन प्लानेट और सिक्स मई बठिंडा होटल कृष्णा कॉन्टिनेंटल। दोस्तों वर्ल्ड एजुकेशन एंड आयल्स फेयर इस प्रोग्राम को दिया गया है, जो ये फेयर हो रहे हैं जिसमें यूएसए कनाडा ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड एंड पूरा यूरोप के डेलीगेट्स वहाँ पे होंगे। साथ साथ में हम उन स्टूडेंट्स के लिए भी ये फेयर लेके आए हैं जिन्होंने आयल्स करनी है, क्योंकि आयल्स फर्स्ट स्टेप है, आयल्स के बगैर आप किसी भी डेवलप कंट्री में नहीं जा सकते। तो आईडीपी और बीसी की सर्टिफाइड ट्रेनर वहाँ पे साथ होंगे हमारे। आपको आयल्स से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको ऑन स्पॉट उसका सोल्यूशन दिया जाएगा। आपको रीडिंग में प्रॉब्लम आ रही है, आपको राइटिंग में प्रॉब्लम आ रही है, स्पीकिंग में या लिसनिंग में, बार बार आप अटैम्प्ट कर चुके हैं, आपका स्कोर नहीं आ रहा है, आपको सिक्स बैंड लेने हैं लेकिन आप 5.5 पे अटके हुए हैं, आपको 7 बैंड लेने हैं आप 6 पे अटके हुए हैं, इन सब का सोल्यूशन आपको इन फेयर में मिलेगा। इससे पहले अगर आप सोल्यूशन लेना चाहते हैं तो आप नियरेस्ट ब्रांच में भी विजिट कर सकते हैं जी। और ये जो फेयर है ये 11 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक रहेगा जी। आयल्स नू लैके मेरा सवाल रहेगा, ज़्यादातर इंस्टीट्यूट दे विच देखिए बच्चों नू मटीरियल दे दिता जाता है, सिलेबस दिता जाता है, जो किताब दे विच उसे तरीके नाल पढ़ाया जा रहा है, की अलग चीज़ तुसी देखते हो ते किस तरह दियाँ ट्रिक्स होंदियाँ ने या टिप्स होंदे ने जिहड़ियां तुसी शेयर करना चाहो कुछ को? आयल्स का कोई कोर्स नहीं है ये कि भाई इसमें कोई टाइम फ्रेमवर्क नहीं होता। ये होता है कि स्टूडेंट्स को जो भी पढ़ाया जाए वो टोटली जो डिलीवरिंग मेथड है वो ज़बरदस्त तरीके से होना चाहिए, और कुछ टिप्स एंड स्ट्रेटजीज होती हैं जो डेफिनेटली वर्क करती हैं। स्कीमिंग स्कैनिंग, जैसे अगर हम अपनी इसकी बात करें, रीडिंग की बात करें जी, राइटिंग टास्क वन टास्क टू की बात करें, कोहेजन एंड कोहेरेंस बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो ऐसी काफ़ी टिप्स हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम छोटा है 12 मिनट का है, इसमें अगर मैं बात करने लग जाऊँ तो एक घंटा पूरा निकल जाएगा बिल्कुल। और सेकेंडली फैकल्टीज हैं जो इस बारे में आपको बताएंगी, बीसी और आईडीपी की सर्टिफाइड ट्रेनर, वो आपको ऑन स्पॉट ये सारी चीज़ें आपकी असेस करके आपको बताएंगी। हर एक बच्चे की एक अपनी प्रॉब्लम्स है, हर एक प्रॉब्लम की अलग अलग दवाई है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप फेयर में आके इन सब चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं। सो फेयर जड़ा लगाया जा रहा है, हर एक कंट्री तो डेलीगेट्स आवगे, तकरीबन एक कंट्री के काफ़ी सारे कॉलेज भी रहेंगे, काफ़ी रश रहेगा। स्टूडेंट किमें कॉलेज की रिसर्च करके आए, यूनिवर्सिटी की रिसर्च करके आए कि उन्होंने उत्थे आके रश के ज़्यादा औखा ना लगे, सीधा वो डायरैक्ट जिथे उन्होंने लगता है कि मैं अपलाई करना या जिथे मेरे रिक्वायरमेंट्स मीट कर दी ने, वो चीज़ा किमें तैयार करके आए, तो कि वो चीज़ा तुहाडे तो पहला फोन जरिए या किसी होर जरिए पूछ सकते हैं जी? डेफिनेटली आप एक फोन नंबर है 9115017017, 9115017017, आप इस पे कॉल करके आप कंसर्न पर्सन से बात कर सकते हैं, आप अपनी सीट बुक कर सकते हैं जी। और रिसर्च करने की बात यह है कि आपने यूएस जाना है तो आपको पता है यूएस जाना है, कनाडा जाना है तो कनाडा का आपको पता है, तो आप अपनी प्रोफाइल के हिसाब से देख सकते हैं कि भाई कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस हैं, ताकि आपको पता होना चाहिए कि मोस्टली जो स्टूडेंट जनरल स्टूडेंट है वो पूरा रिसर्च करके आते हैं थोड़ा बहुत कि मुझे यूएस जाना है या कनाडा जाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है या न्यूजीलैंड जाना है, तो किस प्रोग्राम में जाना है, कौन कौन से कॉलेजेस हैं जिसमें ये प्रोग्राम अवेलेबल है, तो ये थोड़ा बहुत आप रिसर्च करके जरूर आइए। सेकेंडली आप ये जरूर बताइए कि आपके को पता होना चाहिए कि आप आयल्स में आपका स्कोर कितना है, आपके टेंथ में मार्क्स कितने हैं, मेजर जो सब्जेक्ट्स हैं इंडिविजुअल उसमें कितना स्कोर है, सेम ट्वेल्थ में आपकी परसेंटेज कितनी है, कब आप पास आउट हुए और मेजर सब्जेक्ट्स में कितने आपके स्कोर हैं, उस हिसाब से ही हम आपको बता पाएंगे। ये सब चीज़ें आप थोड़ा सा इस बारे में थोड़ी सी सेल्फ स्टडी करके आएँ, और उसके बाद हमारे जब आप सेमिनार्स में आएंगे फेयर में आएंगे तो जैसे आप रजिस्ट्रेशन डेस्क पर पहुंचोगे तो आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आपको डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज और कॉलेज के डेलीगेट से मिलाया जाएगा, क्योंकि हो सकता है कॉलेज जो प्रोग्राम स्टूडेंट इंटरेस्टिंग में नहीं हो दूसरे में है, तो मेरा पूरा स्टाफ इसी चीज़ की हेल्प के लिए वहाँ पे होगा कि आप किस यूनिवर्सिटीज में जा सकते हैं, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपसे रिलेटेड प्रोग्राम दे रही है, तो वो सारी की सारी चीज़ें ऑन स्पॉट आपको सारी प्रॉब्लम आपकी सॉर्ट आउट हो जाएंगी। आयल्स में समस्या है तो आयल्स का भी सेम ऐसा ही है, आप अपने क्वेश्चन जरूर लिख के लाइए कि मैडम मेरे 5 बैंड आ रहे हैं, 6 मुझे कैसे लूँ, 6 आ रहे हैं तो मुझे 7 कैसे चाहिए, रीडिंग में कौन सी स्ट्रेटजी हो सकती है, राइटिंग में कौन सी हो सकती है, लिसनिंग और स्पीकिंग में कौन सी हो सकती है, वो ऐसा यूनिक चीज़ हमारे पास क्या है जिससे आपका स्कोर आ सकता है, ऑलरेडी आप किसी इंस्टीट्यूट्स में पढ़ रहे हैं वहाँ क्या टिप्स हैं वो आपको पता होनी चाहिए, हमारी कैसे यूनिक है ये थोड़ा सा आपको जजमेंट आपको पता होना चाहिए। ये जजमेंट तभी हो पाएगा जब आप टाइम स्पेंड करोगे हमारे फेयर में आओगे। एक चीज़ की जरूर गारंटी दूंगा कि ये फेयर आपके लिए टर्निंग पॉइंट होगा, आप इस फेयर में आएंगे तो डेफिनेटली आपके रिसर्च की एंड खत्म हो जाएगी, कि इसके बाद आपको कोई और रिसर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी और कंसल्टेंट को आपको फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि इट्स माई गारंटी कि वी आर द डेडिकेटेड स्टाफ, वी आर ओनली फॉर यू, और जो हम बताएंगे डेफिनेटली वो होगा जो
मतलब आपके भविष्य के लिए जरूरी होगा जी। जेडे बच्चे रिजेक्ट हो चुके हैं किसी भी कंट्री तो रिफ्यूजल आ चुकी वो भी इस फेयर दे विच आ सकते हैं? श्योर सर, रिजेक्शन होगी तो क्या होगा, रिजेक्शन वाले बच्चे भी जा सकते हैं। देखना ये होगा कि क्यों रिजेक्शन आया, तो प्लीज अपना रिफ्यूजल लेटर जरूर लेके आए, अपना ऑफर लेटर लेके आए, हो सके तो जो फाइल की फोटोकॉपी जो एम्बेसी में गई थी अगर वो फोटोकॉपी हमें मिल जाए तो मैं देख पाऊंगा कि आपने क्या गलती की है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स कैरी करिए दोस्तों, नो प्रॉब्लम, आप आइए, अभी मतलब जिंदगी खत्म नहीं हुई। एक अगर रिजेक्शन आया तो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, आपका वीजा आएगा, रीजंस कई हो सकते हैं, वो रीजन फाइंड आउट करेंगे और उसके बाद दोबारा आपकी फाइल लगाएंगे। दो मिनट का समय बचे है, की खास सुनेहा या मैसेज देना चाहोगे या की कहना चाहोगे उन बच्चों जो इन अफेयर्स में आना चाहते हैं? दोस्तों मैं सिर्फ यही बताना चाहूंगा कि वेस्टर्न ओवरसीज हर एक कंट्री में डील करता है, चाहे वो न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके, यूएसए, आयरलैंड, यूरोप के सारे कंट्रीज, सिंगापुर, साइप्रस, और इन सारे कंट्रीज के डेलीगेट्स अंडर वन रूफ होंगे, आपके शहर में होंगे। इसके अलावा आइल्स के लिए बीसी और आईडीपी के सर्टिफाइड ट्रेनर होंगे, तो हर एक समस्या का सोल्यूशन अंडर वन रूफ होगा। मैं बताना चाहूँगा कहाँ कहाँ पे ये हो रहे हैं। मोगा 8 अप्रैल होटल बिग बैन, 12 अप्रैल को फतेहाबाद होटल लजीज, 18 अप्रैल अमृतसर होटल सूर्या रेजिडेंसी, 19 अप्रैल जलंधर किंग्स होटल, 21 अप्रैल फतेहगढ़ साहिब का ताज होटल, 22 अप्रैल लुधियाना ए होटल, 25 अप्रैल अंबाला सिटी कर्ण प्लाजा, 27 अप्रैल चंडीगढ़ अरोमा होटल सेक्टर 22C, 29 अप्रैल को पटियाला गोपाल स्वीट्स लीला भवन चौक पे, 30 तारीख को करनाल होटल ज्वेल, 2 मई यमुनानगर बेकर कैफे लॉन्च, 3 मई कुरुक्षेत्र होटल नाइन्थ प्लानेट, 6 मई बठिंडा होटल कृष्णा कॉन्टिनेंटल। आप यहाँ प्लीज़ इन फेयर में आएंगे अपने पेरेंट्स के साथ, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके आइए, आपकी एंट्री फ्री होगी, अप्लीकेशन फी वेव ऑफ है, कोई सर्विस चार्ज नहीं है। मीन्स इन फेयर में आने का मतलब यह है कि 40 से 50 हज़ार रुपये आपकी सेविंग होगी जी। बहुत बहुत शुक्रिया प्रदीप जी शो विच आने लई। 91-150-17-017 इस नंबर उत्ते कॉल करके तुसी वैस्टर्न ओवरसीज नाल जुड़ सकते हो। फेसबुक जरिए वैस्टर्न ओवरसीज 172 पेज नूं लाइक करके इनबॉक्स विच मैसेज छड्या जा सकता है, जिहड़ी सारी तमाम जानकारी ली जा सकती है। शो नूं खत्म करदे हां, अपने दोस्त कुलदीप नूं दिओ आ गया धन्नवाद, सत श्री अकाल।